चलो ऊपर कर लिए, तुम्हारे ऊपर कर लिए। कुछ देर तक यहाँ से रिकॉर्ड करते हैं, फिर उसके बाद फिर ये कर लेंगे। क्या? हाँ अरे बोल रहे बाकी से आ जाए। अरे इसके पास तेज चलाने का मन नहीं करता। हाँ हेलो, हम लोग जा रहे हैं कैमरा टेस्ट करना, ठीक है? मेरा है हम, ठीक है? लेट्स गो। बात कर सकते हैं ऐसे रखे रहता है, मज़ा आएगा। सुपर नाइट मोड का भाई क्वालिटी तो बहुत तगड़ा है, बहुत ठंडा है भाई, कसम से बहुत ठंडा। हाथ एकदम कपकपा रहा है मेरा, हाथ पूरा काँप रहा है। पहली बार धुंध पड़ा है बहुत दिन के बाद। पड़ा उतना तो नहीं कह सकते लेकिन है। हाँ क्या धुंध है थोड़ा बहुत। उधर चलेंगे ना, चलेंगे। तब चलेंगे। हाँ तो बिल्डिंग दिख के नहीं रहा था। ये आ गए हम लोग गाड़ी कुछ क्वालिटी है, खुद प्रोसेस भी करता है। हाँ घुमा लेना उसका भी ना। अरे यहीं से घुमा लेते हैं। ना ठीक है। ये रहा है तो। है तो चलो उधर से घुमा लेना। हाँ उधर से घुमाएंगे। हम लोग आ गए रोशनी मेरे पास। ये हम लोग आ गए। और भाई चलोगे?
कहाँ जाना है भाई? तो घूम के आते हैं। हाँ घूमने जाएगा रतिया में। है मेरा दोस्त रोशन। यही मंगाया है। कितना पड़ा? टेस्ट चल रहा है, सोच रहे टेस्ट करें। 60,000 पड़ा है। घुमा ठंडा का हालत खराब है। तो मोरवादी तब रोने लगेगा, कहाँ के पड़ता हूँ तो और कनकना देगा। नहीं उधर की अभी अच्छा बन जाएगा मोरवादी तक। इधर कल जाते तो कल लास्ट था वहाँ लोला वाला, लोला में हो रहा था। लोलत में हो रहा कल है ना। लास्ट था, बस खत्म हो गया। कहाँ कल जाए जाते। बोलो। मोरवादी चल रहा मोरवादी। किरिस का गाना सुनेगा? किरिस का सुनेंगे, बैटरी चार्ज नहीं है। रेड रेड चल रहा है अभी। नहीं नहीं, रिकॉर्डिंग हो रहा है, रिकॉर्डिंग हो रहा है। रिकॉर्डिंग वाला है। तो लगा बैटरी। किरिस का सुनेगा? सुनेगा क्रिस का? सुनेगा। बहुत हार्ड कर दिया नहीं। ले बेटा। जो बोलता है ना ले बेटा, गजब बोलता है। जाओ जाओ बना के जाओ। 9 चलो बज गया है। आते हैं उधर से, इसको टेस्ट करके। क्या ठीक है जाओ जाओ। आते हैं? ये अपने तरफ कर लेते हैं। चलो चला जाए। क्रिस का गाना सबको सुना के आ जाओ। हाँ, क्रिस का गाना सुनाएंगे सबको। ना अभी तो टेस्टिंग है भाई, प्रॉपर बाद में देखा जाएगा क्या। चलो आते हैं ना। ठीक है। चलो बोलो। चलो उधर चला जाए क्या। अभी तो बढ़िया है। इधर से मोड़ लो। हाँ यहीं से मोड़। यहीं से चला जाए। यहीं से वापस? नहीं नहीं, वहाँ अंदर से। इधर देखिए कुहासा उधर है। कुहासा होगा इधर भी। बैकअप भी ठीक ही दे रहा है। बैकअप भी ठीक ही है। इसमें कैसा आएगा वो पता चलेगा बाद में क्या। और क्या पता।
इधर से राइट साइड से चलो, हाँ राइट से, राइट से। राइट साइड से। डेली मार्केट भाई डिफेंडर लगा हुआ है। ठंडा लग रहा ना क्या? नहीं, वहाँ पे वाइट कलर का डिफेंडर लगा हुआ था। डिफेंडर इधर बहुत डिफेंडर चलता है। लिंकिट वाला वेयर हाउस है। हाँ वही देख रहा, बहुत भीड़ है। तो काम तो सब बंद हो गया दिखता है। हाँ हाँ अभी 10 तक भी दिख रहा है, देख रहे हैं। वही तो देख रहे हैं। रोकिया क्या है कोई का? इसका ये रेस्टोरेंट नॉट। ठंड के चलते इधर चलना है। चलो आगे से मोड़ लिया जाएगा। आगे से कितना? उधर से करतौली साइड? नहीं नहीं, यहीं से। अच्छा इधर से। यहाँ से भी मोड़ सकते हो। यहाँ पे है। यहाँ से, हाँ यहाँ से भी मोड़ लो, कोई दिक्कत नहीं। और मोड़ लो, कोई दिक्कत नहीं। पूरा बालीग्राम। हाँ, कुहासा है, ठंडा है, सब लोग अपना अपना घर जा चुका है। और ठंड का वैसा, ठंड में कोई रहना भी नहीं चाहेगा इधर। ये कार सीख रहा है। ये देखिए कार सीख रहा है। इधर पता है
भैया को आराम से कार सिखा सकते हैं यहाँ पे। हाँ इधर रात तो में सीख लाके। सकता है आराम से। बहुत ठंडा है यार, इसीलिए कोई नहीं है अब तक, नहीं तो अब तक पूरा भरा हुआ रहता था ग्राउंड। वही तो बोल रहे हैं, ठंडा बहुत ज़्यादा है। सब्जी उब्जी देखने का ये है ना। इधर से भी जा सकता था। अभी ना वीडियो को एक ही करके अच्छे से एडिट करके देखिएगा कैसे कैसे होता है, तब भी समझ में आएगा। पूरा चेक करके देखेंगे कैसे क्या फीचर है क्या नहीं है, तभी तो मज़ा आएगा। लाइट में इतना अलग अलग कंडीशन तो हम लोग को मिल ही गया लाइट का। हाँ, अंधेरा भी मिल गया, लाइट भी मिल गया, डीप लाइट भी मिल गया। ओह, जेसीबी भी साथ दिया है। अरे वहाँ जेसीबी भी सारा हाँ, निकल जाएगा। गाड़ी तो निकल जाएगा, जेसीबी ऐसे निकलने का क्या करना है? ये यहाँ जेसीबी घर डायरेक्ट घर ही जाते हैं। ठंडा लग रहा बहुत। भाई बोल रहा ना कि घर जाते भाई बहुत ठंडा है यार, है ना।
मिलते हैं कल। आ गया थोड़ा सा आ गया। जैसे जैसे बढ़ रहा है ना अच्छा है ना, वैसे वैसे साला कनकन्नी कुहासा सब बढ़ रहा है। फिर रात में तो और हो जाता है ऐसा। अरे सुबह सुबह उठ के देखिए ना 6-7 बजे। क्या चीज़? सुबह सुबह उठ के देखिएगा 6-7 बजे। हाँ सुबह में तो रहता है। अच्छा खासा रहता है। फिर क्या तूने और लोगेश भाई
मम्मी लगाएंगे क्या? पापा लगाएंगे? पापा लगाएंगे, पता नहीं क्या है माजरा। ये यार ये क्वालिटी चेक की जाएगी। ताला पापा शायद बाहर में है। हाँ? बाहर में है पापा। पता नहीं, ऊपर जाके पता चलेगा। हम लोग बाहर में हैं घर। आग तो खत्म हो गया होगा। आग तो खत्म हो गया मम्मी, आग तो खत्म हो गया। आग खत्म हो गया है। चलो रिकॉर्डिंग हो गया है, अब बाद में इसको चेक किया जाएगा, एडिटिंग करके अपलोड किया जाएगा। गुड बाय।